इस बिल्ली ने अपने मालिक को अमीर बना दिया क्योंकि जब वो खजाने की तलाश में निकली तो अपने साथ अपनी बिल्ली को भी लेकर आई जिसकी सूंघने की ताकत बहुत तेज थी। शुरुआत में उन्हें कुछ चमकदार गोले मिले लेकिन वो ज्यादा कीमती नहीं लगे। फिर बिल्ली ने अपनी नाक का इस्तेमाल किया और कुछ अनोखी चट्टानें ढूंढ निकाली। उसे एक ऐसा क्रिस्टल भी मिला जिसके अंदर रेनबो जैसी रोशनी चमक रही थी। इसके बाद छोटू बिल्ली एक बड़ी सी चट्टान पर चढ़ने लगी तो लड़की ने ध्यान से वहाँ पड़ा पत्थर उठाया। पहली नजर में वो बिल्कुल साधारण लगा लेकिन बाद में पता चला कि उसके अंदर एकदम असली सोना था और ये बिल्ली सच में एक अच्छी जासूस थी।